नमस्कार मी शुभांगी पंडित स्वते न्यूज मराठीच्या बातमीपत्रात आपलं स्वागत आहे तर पाहू याच्या काही ठळक घडामोडी डोंगरकडा येथील ईदगाह येथे ईद उल फित्र रमजान ईद साजरी करण्यात आली डोंगरकडा येथील ईदगाह येथे मौलवी सहाब यांच्या मार्गदर्शनाखाली पवित्र कुराणांचे वाचन व सर्व मुस्लिम बांधवांनी दो रकात नमाज अदा करून एकमेकांना अलिंगन देऊन ईद उफ़ित्र शुभेक्षा दिलिया हम ये बात कहते हैं कि आज हमारे ईद का दिन यानी ख़ुशी का दिन है और ये दिन हमें मिला है रमज़ान के महीने की पूरी बरक़त की वजह से कि आज हमारे ईद का दिन रहता है सारे लोग हमारे खुशी में रहते हैं और अच्छे कपड़े पहनकर पीतर लगाकर कर शुरमार लगा ईदगाह पर आते हैं और अल्लाह के सामने दुआ करते हैं कि अल्लाह हमारे गुनाह जो थे अल्लाह माफ़ कर दे और हमारे गुनाह को में ने बदल दे और हमको अच्छी ज़िंदगी दे अमन और शांति की ज़िंदगी गुजारने की तोफ़ी दे ये हम प्रार्थना अल्लाह से करते हैं ईश्वर से करते हैं और हमारी ज़िंदगी में जो है एक सुकून चैन की ज़िंदगी हमारी गुजरे हम अल्लाह से प्रार्थना यहाँ पे करते हैं और जितने दुनिया में इंसान है सारे इंसानों की एक ज़िंदगी अच्छी गुजर यानी सारे इंसान जितने सारे मज़हब के लोग एक साथ रहकर अपनी ज़िंदगी को गुजारें और अमन व शांति का पैगाम देकर अपने दिन को अपने धर्म को बढ़ाकर उसको सामने रखकर अपनी ज़िंदगी गुजारें इसी बिना पर हम ईद बिना पर हम ये बयान देते हैं कि हम शांति के साथ हम ईद बनाते हैं खुशी के साथ ईद बनाते हैं और बनाने के बाद हम भगवान से प्रार्थना करते हैं यानी अल्लाह से दुआ करते हैं कि सारे इंसानों को खुशी और मुसरद आता